गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। हमने आप लोगों को 5 लेसन का इससे पहले 2 वीडियो में स्टोरी पढ़ाई थी। आज हम आप लोगों को यहाँ से स्टोरी स्टार्ट करते हैं। इसमें एक पर्सन है जो चेरवियोकॉफ है, वो छींकता है तो वो सामने जनरल ब्रिजलॉफ के ऊपर छींक देता है। फिर उनसे माफ़ी मांगता है, वो माफ़ भी कर देते हैं, लेकिन तो भी वो परेशान रहता है और फिर से वो माफ़ी मांगने जाता है। अब इसके आगे पढ़ते हैं। द जनरल मेड ए फियरफुल फेस एंड वेव्ड हिज हैंड्स इन डिसअपियर। जनरल ने डरावना चेहरा बनाया और अपना हाथ निराशा में हिलाया। यू आर सिंपली जोकिंग सर, ही सेड डिसअपियरिंग बिहाइंड द डोर। तुम सिर्फ मजाक कर रहे हो, यह कहकर वह दरवाजे के पीछे से गायब हो गया। ही सेज आई एम जोकिंग, थॉट चेरवियोकॉफ, बट देयर इज नो जोक अबाउट दिस एट ऑल। वह कहता है मैं मजाक कर रहा हूँ, चेरवियोकॉफ ने सोचा, पर इसमें मजाक बिल्कुल नहीं है। ही इज ए जनरल एंड ही कांट अंडरस्टैंड व्हाट ए कॉमन मैन like me is going through. I am not going to beg that man's pardon again. I will write him a letter, but I will not come here again. वह एक जनरल है और वह यह समझ नहीं पा रहा है कि मेरे सरीखा एक सामान्य आदमी उससे मजाक कर सकता है। मैं अब उनसे फिर क्षमा नहीं मांगूंगा। मैं एक पत्र लिखूंगा, पर अब मैं यहाँ नहीं आऊँगा। चेरवियोकॉफ कुड नॉट स्टॉप थिंकिंग अबाउट द इंसिडेंट एज ही वॉकड होमवर्ड्स। चेरवियोकॉफ घर जाते वक्त भी इस घटना के बारे में अपने को सोचने से नहीं रोक सका। ही डिड नॉट राइट दैट लेटर टू द जनरल। उसने जनरल को पत्र नहीं लिखा। ही थॉट एंड थॉट बट कुड नॉट थिंक ऑफ एनीथिंग टू राइट। उसने बहुत सोचा, पर लिखना क्या है वह यह सोच न पाया। He decided to go back to the general the following day and explain everything in person. उसने फिर से जनरल के पास अगले दिन जाने को सोचा और हर चीज़ व्यक्तिगत रूप से स्पष्ट करने का निश्चय किया। आई केम यस्टरडे एंड ट्रबल्ड योर एक्सीलेंसी, ही मम्बल्ड एज ही फेस्ड द जनरल, but not with the idea of joking as your excellency remarked. मैं कल यहाँ आया था और श्रीमान को कष्ट दिया, उसने हकलाते हुए कहा। जब वह जनरल के सामने आया, यह मजाक करने के विचार से नहीं, जैसा कि श्रीमान ने रिमार्क दिया। आई वॉन्टेड टू आस्क फॉर योर फॉरगिवनेस बिकॉज व्हेन आई स्नीज्ड आई डिड नॉट ड्रीम ऑफ जोकिंग। मैं आपसे क्षमा मांगने आया क्योंकि जब मैं चीखा तो स्वप्न में भी मजाक का विचार नहीं था। हाउ कुड आई डेयर डू सच ए थिंग? टू जोक वुड बी टू शो नो रिस्पेक्ट फॉर पर्सन। मैं ऐसा करने का साहस कैसे कर सकता हूँ? मजाक करना दूसरों के प्रति आदर नहीं करना है। गेट आउट, रोल्ड द जनरल, सडनली क्वर्किंग एंड ग्रोइंग रेड इन द फेस। बाहर निकलो, जनरल गुस्से से व लाल चेहरे से गुर्राया। व्हाट? विस्पर्ड चेरवियोकॉफ। ही वॉज हॉरिफाइड टू सी द जनरल सो एंग्री। क्या? चेरवियोकॉफ फुसफुसाया। वह जनरल को इतने क्रोध में देखकर भयभीत हो गया था। समथिंग सीम्ड टू ब्रेक इनसाइड। चेरवियोकॉफ के अंदर कुछ टूट गया था। चेरवियोकॉफ ही स्टम्बल्ड थ्रू द डोर एंड आउट इनटू द स्ट्रीट। वह दरवाजे तक जाने में लड़खड़ाया और बाहर सड़क पर निकला। ही कुड नॉट सी और हियर ए थिंग एंड ही क्रॉल्ड अलोंग द पेवमेंट। वह कुछ भी देख सुन नहीं पा रहा था। वह रेंगता हुआ पेवमेंट तक आया। ही वॉकड होम मैकेनिकली एंड व्हेन ही रीच्ड देयर ही ले डाउन ऑन ए सोफा विदाउट टेकिंग ऑफ हिज यूनिफॉर्म एंड डाइड। वह पैदल घर आया और जब वहाँ पहुँचा वह बिना यूनिफॉर्म उतारे सोफे पर लेट गया और मर गया। इस तरह से जो चेरवियोकॉफ था उसने छींकने के बाद वो इतना ज़्यादा परेशान हुआ और उस अंत में वो आखिरकार मर गया। ओके।